और जैसा कि बता रहे हैं कि 65 HP का न्यूनतम ट्रैक्टर इसके ऊपर चाहिए। बिल्कुल और अगर बात करें तेल खपत की, जी। तो उसका कुछ अनुमान बता सकते हो? जो तेल खपत है, देखो भाई, बड़े ट्रैक्टरों पे जो आपका नॉर्मल रूटावेटर पे इसका आता है तेल का एवरेज, सेम उसी एवरेज में चलेगा, क्योंकि इसका गियर बॉक्स के ऊपर डिपेंड करता है। इसके गियर बॉक्स के चक्कर सेट होते हैं, वो बहुत ही आसानी से कम लोड पे अच्छी जुताई देता है। अच्छा, कम डीजल खपत में किसान ज्यादा काम करके ज्यादा काम करके देगा। और रोटावेटर साथ साथ जो है आगे साइड में आपको जो है कल्टीवेटर मिलेगा। और क्वालिटी जैसा भाई साहब ने बताया, काफी ज्यादा शानदार क्वालिटी का मटेरियल है।